ओ बाप रे, ये क्या है? आज इस लड़के के छोटे भाई का जन्मदिन है और इसके पास उसको महंगा तोहफा देने के लिए पैसे भी नहीं है। तो ये लड़का अपने भाई के लिए घर में रखी हुई लकड़ी से कुछ बनाने लगता है, जिसे देखकर आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। तो सबसे पहले ये लड़का लकड़ी की मदद से मछलियां और झाड़ियां बना लेता है और फिर एक बड़े लकड़ी के टुकड़े को दूसरी लकड़ी के ऊपर जोड़ देता है। उसके बाद लकड़ी में गड्ढे कर कर बनाई गई चीजों को लगाने लगता है। आखिर क्या बनाया लड़के ने, उसे देखने से पहले आप वहां दारू से नहीं बल्कि अपनी फैमिली से प्यार करते हैं तो वीडियो को एक लाइक कर कर चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और ये क्या, देखते ही दखते लड़का कितना अच्छा एक्वेरियम बना लेता है।